दोस्तों, अगर आप भी इस आने वाले ठंड के मौसम में अपने ढेर सारे पैसे बचाने के साथ साथ एक बहुत ही बड़ी समस्या से छुटकारा पाना चाहते हैं, तो आप बस थोड़े से उबलते हुए पानी में एक टुकड़ा दालचीनी, आधा नींबू का रस, 2 लौंग और 1 चम्मच हनी को इसमें डालकर बिल्कुल अच्छे से मिला लें और इन्हें 2 से 3 मिनट तक अच्छे से उबालकर इसके पानी को छानकर किसी भी गिलास या कप में छानकर निकाल लें। और इसे आपको सिर्फ हफ्ते में आपको एक बार पीना है, जिससे चाहे कितनी भी पुरानी खांसी हो, सर्दी हो या गले का खराश हो, सभी परेशानी को यह बिल्कुल आसानी से ठीक कर देगा। आप भी एक बार इसे जरूर बनाकर ट्राई कीजिएगा।